This is where it actually feels being in Thailand, the real exotic Thailand. Welcome to Maya Bay. The islands, the beaches, the emerald green, crystal clear water, everything seems exactly like the Google photos you see. In this video, we are going to visit the Phi Islands of Thailand. This would be a one-day tour from Krabi, where we would be exploring the beautiful emerald green water of Pile Lagoon, the white sandy beaches of Maya Bay, monkeys at Monkey Bay, the edible bird's nest at Viking Cave, have lunch at Phi Don Island, relax and swim at Bamboo Island, do snorkeling near Viking Cave, explore the national park at Losama Bay, click Instagrammable pictures at Pile Lagoon, and lots more. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. सुबह 8 बजते ही टुक टुक खड़ी हो गई थी हमारे होटल के सामने और उसी से अभी हम लोग जा रहे हैं पियर तक। हेलो एवरीवन, वेलकम टू अ न्यू वीडियो। तो आज का एक नया दिन और एक आज नए टूर करने जा रहे हैं हम लोग क्राबी में। तो आज हम लोग जाने वाले हैं फीफी आइलैंड। सो फीफी आइलैंड एक्चुअली आप क्राबी या फुकेट दोनों जगह से ही जा सकते हो। तो हम लोग कवर करेंगे क्राबी से ही। तो हम लोगों ने ऑल टूर बुक कर लिया था एक दिन पहले और प्राइस वाइज का पूरा डिटेल्स मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी, अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी, मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगी ओवरऑल। अभी हम लोगों का होटल से पिकअप हो गया था एट 8:30। उन्होंने हमें टाइम दिया था 8:30 to 9 के बीच में हमारा पिकअप होगा और बिल्कुल 8:30 हमारा पिकअप हुआ था। अभी हम लोग पायर में आ गए हैं बीच के पास। यहाँ से हम लोगों को लेके जाएंगे स्पीड बोट से। आज हम लोग स्पीड बोट से जाएंगे, जैसे सेवन आइलैंड टूर हमने किया था लॉन्ग टेल बोट में। क्योंकि फीफी आइलैंड दूर है तो आप लॉन्ग टेल बोट में नहीं जा सकते उसमें, क्योंकि वो थोड़ा सा स्लो जाता है और टाइम ज़्यादा लगता है। फीफी आइलैंड के लिए लॉन्ग टेल में जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो फीफी आइलैंड के लिए सभी लोग स्पीड बोट प्रेफर करते हैं, उसमें हमें 1 घंटा लग जाएगा। लॉन्ग टेल बोट लेंगे तो आई थिंक 2-2.5 घंटा ऐसे लगता है। आज का ट्रिप स्टार्ट होगा 9 बजे। तो अभी जैसे हम लोग स्पीड बोट पे बैठेंगे तब मैं आपको लोग सब कुछ दिखाते जाऊंगी। होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा, तो मेरे साथ बनिए रहिए, वीडियो को एंड तक देखिए। और अगर आप लोग नए हो मेरे चैनल में, प्लीज़ डू नॉट फॉरगेट टू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए मुझे वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है। राइट नाउ आर यू हियर मी राइट एवरीवन? ओके गुड मॉर्निंग फॉर लेडी एंड जेंटलमैन। फर्स्ट ऑफ ऑल मे इंट्रोड्यूस माय सेल्फ, माय नेम इज सारा, आई एम योर गाइड टुडे। यस एंड टुडे वी गो पीपी आइलैंड बाय स्पीड बोट। इट्स द बोट नंबर 7, लुक आउट फॉर द नंबर बोट। एंड पीपी आइलैंड हैव फॉर द 7 पॉइंट इज द बोट पार्किंग and including Bamboo Island. Bamboo Island, we get down to the beach for sightseeing, relaxing or swimming from the beach. And Viking Cave. Viking Cave, we stay on the boat, only sightseeing and take a photo from the boat. Cannot go inside the cave because private island, private company. Inside the cave have a bird's nest. Do you know bird's nest from bird's larvae used to make for bird's nest soup? And Pile Lagoon. Pile Lagoon, the boat go inside, turn around, only sightseeing and take a photo from the boat. When the water high tide, the boat can go inside. But when the water low tide, the boat cannot go inside because it's shallow water. And then Maya Bay. Maya Bay, only sightseeing, relaxing, walking on the beach and take a photo. Cannot swimming because safe for the coral reef, safe for the baby shark. And if you lucky, you can see the shark is near the beach. One shark or two shark if you lucky. And then Monkey Bay. Monkey Bay, we stay on the boat, only sightseeing and take a photo from the boat. Sometimes have monkey, sometimes no have monkey. Someday have only one monkey, นะคะ okay? And Phi Phi Don, we have lunch there for buffet lunch. You
you can save by yourself and you can eat everything inside and only Thai food and everything halal. And we have one more place for the snorkeling, นะคะ, one time for the snorkeling. From here to the first stop will take you to about 1 hour from here. And when the boat running, please don't stand or don't walking on the boat because the boat not balance. And on the boat, we have water inside the block. If you want to need, you can open every time, นะคะ, for free. But everyone on the island, everyone please on time. Not be late on the island because on the island is so many people from Phuket and from Lantan, นะคะ, and cannot remember for everyone, but everyone can remember me because we have only one, นะคะ. Okay. Have time 5 or 10 minutes left, you can start walk back to the boat. Don't be late on the island. If you late 5 minutes or 10 minutes, bye bye, see you tomorrow. Bye bye. Okay, then everyone, are you ready to go? Yes. Okay, let's go. Follow me walking to the boat for 5 minutes, นะคะ. Follow me this way. यहाँ देख के पता चलता है कि क्राबी में कितने टूरिस्ट आते हैं. तो ये सारे टूरिस्ट आज कुछ ना कुछ वन डे टूर करने जा रहे हैं. आज हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस होने वाला है स्पीड बोट में. कल जब सेवन आइलैंड टूर किया था तो वो तो लॉन्ग टेल बोट में कोई दिक्कत नहीं हुआ था. वैसे तो बहुत कुछ सुना है स्पीड बोट के बारे में कि लोग यहाँ पे वॉमिटिंग भी फील करते हैं, बहुत नौसिया टाइप भी फील होता है, बट होप सो हमारा एक्सपीरियंस अच्छा रहे. आज का वन डे ट्रिप का फर्स्ट स्टॉप है हमारा माया बे. सो फॉर दैट वी नीड टू अराइव एट लोसामा बे एंड वॉक अक्रॉस द आइलैंड द नेशनल पार्क हियर एंड अराइव एट द ब्यूटिफुल बीच ऑफ माया बे. वेलकम टू माया बे. माया बे में हमें मिला है 30 मिनट्स का टाइम, बट यहाँ जिस तरह से लोग है और इतना भीड़ है, क्यू में लग के जाना पड़ रहा है, तो पता नहीं कहाँ आज बीच में पहुँचेंगे, कब फोटोज़ क्लिक करेंगे और आप लोगों को भी दिखाएंगे. मैनी टूरिस्ट विजिट माया बे फ्रॉम क्राबी और फुकेट टू स्पेंड हियर आवर्स एंड दे कम हियर प्राइवेटली. To reach the Maya Bay beach, you need to cross this forest or the national park here. कंप्लीट टूर पे सबसे फेमस जो आइलैंड है वो है माया बे. तो यहाँ पे हम लोगों को मिला है ऑलमोस्ट 30 to 35 मिनट्स का टाइम. तो जहाँ हम लोग को रोक दिया था स्पीड बोट ने, वहाँ से आपको 5 to 10 मिनट्स वॉक करके आना है माया बे तक. तो यहाँ पे एक्चुअली स्विमिंग अलाउड नहीं है, सिर्फ आप यहाँ पे फ़ोटोज़ क्लिक करवा सकते हैं और बस थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा नहीं, बहुत अच्छा व्यू है, तो बस व्यू एंजॉय करिए यहाँ पे. सो माया बे बिकेम फेमस आफ्टर द मूवी द बीच वेयर लियोनार्डो डिकैप्रियो ही एक्टेड ऑन दिस मूवी. सो दिस इज अ वेरी फेमस बीच फॉर द टूरिस्ट. Oh,
like me, then you can also see baby sharks over here just near the beach. तो इसलिए यहाँ पे swimming, relaxing on the beach allowed नहीं है. आपको just beach के पास में आप यहाँ पे photos click कर सकते हैं और यहाँ पे खड़े हो सकते हैं. अगर दूर जाएंगे तो आपको lifeguard whistle करने लगेंगे and you have to pay here fine. So this is another place which is on demand, जहाँ पे आप photos click करवा सकते हो. Welcome to Maya Bay. Curious to know the geography of Phi-Phi Islands? So there are 6 islands in the group known as Phi-Phi. They are part of Hat Nofara Thara Muko Phi-Phi National Park. It is a home of corals, marine life, limestone mountains with cliffs, caves and wide long sandy beaches. Phi-Phi Don and Phi-Phi Le are the largest and best known islands. So today in the tour we are going to cover Phi-Phi Don and Phi-Phi Le mostly. This place is Phi Le Lagoon, the another most beautiful and photogenic part of Phi-Phi Le. So Maya Bay, Phi Le Lagoon, Losama Bay, this is a part of Phi-Phi Le Island. इस tour में हमारा यहाँ पे just 10 minutes का stop था, but if you are coming from Phuket for the Phi-Phi Island tour, then you get here 1 hour stop, जहाँ पे आप लोग ये लॉन्ग टेल बोट भी हायर कर सकते हैं 1 घंटे के लिए, जिसमें 300 baht वो लोग चार्ज करते हैं. तो आप यहाँ पे फोटोज़ क्लिक कर सकते हैं और पूरा ये Phi Le Lagoon आप लोग घूम सकते हो. As already said, so Phi Le Lagoon is a small inlet on the Phi-Phi Le Island and is actually separated from Maya Bay by a limestone cliff. The water inside this beautiful lagoon is of the most crystal clear emerald water you have ever seen. इधर आओ, जोर में जाओ. तो कल मैंने 7 आइलैंड टूर में स्नॉकलिंग किया था, लेकिन आज Phi-Phi आइलैंड टूर में मुझे पता नहीं क्यों मन सा नहीं कर रहा था स्नॉकलिंग करने में. एक्चुअली गीला होने में बिल्कुल मन नहीं कर रहा था मुझे, तो मैंने बोला कि तुम ही चले जाओ. स्नॉकलिंग के लिए यहाँ पे 30 मिनट्स टाइम दिया था, एंड इफ़ यू आर स्विमर और अ नॉन स्विमर, स्टिल यू कैन गो फॉर स्नॉकलिंग. देयर आर लाइफ गार्ड्स टू हेल्प यू आउट इन केस ऑफ डिफिकल्टीज. नाउ वी आर हेडिंग टूवर्ड्स Phi-Phi Don आइलैंड्स, विच इज़ अ होम टू द वाइकिंग केव, वेयर देयर इज अ थ्राइविंग इंडस्ट्री harvesting edible bird's nest, also called as swallow nest, which is used as a delicacy for over years, most often as soup. It is rich in protein and promotes good health, especially for skin. पर वाइकिंग केव के अंदर आप लोग नहीं जा सकते, बिकॉज दिस इज अ प्राइवेट आइलैंड्स व्हिच रन बाय अ प्राइवेट कंपनी, सो ओनली फॉर साइट सीइंग. और एक आया देखो, और उधर भी है. सो आफ्टर
वाइकिंग केव 10 मिनट स्पीड बोट से आने के बाद अभी हम लोग पहुँचे हैं मंकी बे। सो यहाँ पे बोला है मंकीज दिखता है बट इस आइलैंड के अंदर हम नहीं जाते, दिस इज़ ओनली फॉर साइट सीइंग। ऐसे तो हम लोग बहुत मंकीज देखते हैं इंडिया में, हर दिन हम लोग अपने घर के छत के ऊपर देखते हैं, बट इस जगह पे अभी मंकी आइलैंड में देखना भी हमें अच्छा लग रहा है। मंकी आइलैंड, सो दिस इज़ फिफी डॉन आइलैंड। सो यहाँ पे हम लोग लंच करेंगे और यहाँ पे बहुत सारे कैफेज हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, आप अगर स्टे करना चाहते हैं तब यहाँ पे स्टे भी कर सकते हैं, बट हाँ हमारे वन डे वाला पैकेज में वो इंक्लूडेड नहीं रहता है। बट अगर आप अलग से आना चाहते हैं यहाँ पे स्टे करने के लिए तो आप फिफी डॉन तक डायरेक्ट आ सकते हैं और यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। फिफी डॉन आइलैंड में बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, तो आपको अपने गाइड जो है तो वो गाइड कर देंगे कि कौन से वाले रेस्टोरेंट में आके आपको खाना है। तो यहाँ पे वेज और नॉन वेज के लिए डिफरेंट काउंटर था, फ्रूट सैलड्स और बेवरेज टी कॉफ़ी भी अलग से था। तो वेराइटीज़ तो काफ़ी सारा मुझे ऑप्शन दिख रहा था स्पेशली फॉर नॉन वेज, और यहाँ पे हलाल फूड मिलता है बिकॉज दिस एरिया दैट इज़ इन द फिफी डॉन एरिया मोस्टली द मुस्लिम कम्युनिटी एंड द बुद्धिस्ट पीपल स्टे हियर। हमारे बोट वाले इधर ही है। तो हम लोगों का यहाँ पे फिफी डॉन आइलैंड में लंच अभी हो गया। लंच काफ़ी अच्छा था, मतलब एक्सपेक्टेशन से काफ़ी हाई था। जो हम लोगों ने कल जो लंच बफे किया था 7 Island 2 से, वहाँ से काफ़ी अच्छा था। यहाँ पे वैरायटीज़ भी काफ़ी थे और मतलब दो अलग अलग बफे था वहाँ पे, वेज के लिए अलग और वैरायटीज़ भी काफ़ी थे और नॉन वेज में भी अच्छा खासा वैरायटीज़ था और बेवरेज भी था, फ्रूट्स थे, सैलड्स था, तो पूरा पेट भर गया। अभी थोड़ा सा बीच के पास आए, अभी हमें टाइम दिया था 1 घंटे का यहाँ पे, तो ऑलमोस्ट 1 घंटा होने वाला है, अभी 10 मिनट है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ये स्पीड बोट्स हैं, क्योंकि यहाँ पे तो स्पीड बोट्स ही आ सकते हैं, तो बहुत सारे स्पीड बोट्स हैं और लोग भी काफ़ी है, काफ़ी क्राउडेड एक्चुअली पूरा ओवरऑल। ये फिफी आइलैंड जब आप टूर करेंगे बहुत सारे आप फॉरेनर्स से मिलेंगे, मतलब बहुत टूरिस्ट आते हैं यहाँ पे, पूरे वर्ल्ड से अलग अलग कंट्रीज से टूरिस्ट आते हैं, तो काफ़ी क्राउडेड रहता है। और इस टाइम तो जैसे मई में टूरिस्ट सीज़न नहीं है, फिर भी जैसे अप्रैल तक होता है, बट फिर भी अभी भी इतने लोग हैं। तो सोचिए मतलब जब यहाँ पर पिक सीज़न रहता है नवम्बर टू अप्रैल, तो कितने भीड़ होता होगा। और यहाँ पे बहुत सारे शॉप्स, कुछ सुपरमार्केट भी है और रेस्टोरेंट भी, अलग से आप ऑर्डर करके भी खा सकते हैं। तो अभी बस थोड़ा टाइम है और यहाँ पे आपको ऐसे चेयर्स भी मिल जाएगा, आप रेस्ट कर सकते हैं, बट दिस चेयर्स आर फॉर रेंट। थोड़ा सा ऐसे बीच, अभी पानी में तो नहीं जाएंगे, बस थोड़ा सा अभी ऐसे एंजॉय कर लेते हैं। तो इसके बाद अभी हम लोग जाएंगे बैम्बो आइलैंड।
अभी तक तो हमारा पूरा ट्रिप बहुत बढ़िया जा रहा है, बहुत मज़े आ रहा है। तो आप लोग भी बने रहिए, पूरा वीडियो एंड तक देखिए। होप आप लोग को अच्छा लग रहा हो, और अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर दिस वीडियो। तो बैम्बू आइलैंड में हमें मिला है 1 घंटे का टाइम। सो दिस इज़ अ सिंपल बीच, बट बहुत सुंदर बीच है। तो यहाँ पे कुछ अगर ड्रिंक्स वगैरह लेने के लिए भी है यहाँ पे शॉप्स, थोड़ा आगे जाके काफ़ी बड़ा है ये बीच भी, तो यहाँ पे पूरा आप रिलैक्स कर सकते हो, स्विमिंग कर सकते हो। आज का हम लोग का फिफी आइलैंड टूर का ऑलमोस्ट ट्रिप कंप्लीट हो गया है। अभी टाइम हो रहा है 3:45 अकॉर्डिंग टू थाईलैंड टाइम, और हम लोग अभी पहुंच गए हैं जो पायर है वहां तक, जहां स्पीड बोट या बोट वगैरह आती है वहां तक। अभी फिर थोड़ा बस वॉक करके रोड तक जाना है, और वहां से हमें टुक टुक मिल जाएगा, और फिर उससे हमें होटल ड्रॉप कर देंगे। सबको अपने अपने होटल ड्रॉप कर देते हैं, ये सब इंक्लूडेड रहता है ट्रांसफ़र। तो होटल पहुंच के फाइनली मैं आप लोगों को पूरा आज का ट्रिप का समरी दूंगी, कैसा हमारा एक्सपीरियंस रहा और सब कुछ बताने वाली हूँ, और तब मैं बताऊंगी कि प्राइस एंड एवरीथिंग। हम लोग फिफी आइलैंड से आके होटल हमको ड्रॉप कर दिया था, तो होटल हम लोग पहुँचे थे 5 बजे के अराउंड,
और फिर अभी हम लोग जस्ट थोड़ा सा रेस्ट करके दोबारा हम लोग थोड़ा निकले हैं, अभी लैंडमार्क नाइट मार्केट जाएंगे। तो आज का अगर ट्रिप के बारे में हम बात करें फीफी आइलैंड टूर का, तो बहुत ही बढ़िया रहा। हमें सुबह पिकअप किया था 8:30 एग्जैक्टली। तो जब भी यहाँ पे आप कोई भी टूर बुक करें तो आप बिल्कुल टाइम पे ही रेडी हो जाए, क्योंकि वो एग्जैक्ट टाइम पे ही आ जाता है। जैसे 8:32 हमें बोला था और वो लोग बिल्कुल 8:30 पहुँच गए थे हमारे होटल पे, और हमारा स्पीड बोट स्टार्ट हुआ था एग्जैक्टली 9 बजे। तो आधा घंटे के टाइम में जितने भी हमारे स्पीड बोट में ग्रुप पे जाएंगे सबको वो लोग गैदर कर लेते, और फिर हम लोग सब निकले थे 9 बजे। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था आज स्पीड बोट में। ऐसे जनरली कहा जाता है स्पीड बोट राइड काफ़ी मतलब बम्पी राइड्स होता है। वैसे बीच बीच में थोड़ा सा फील हो रहा था, लेकिन क्योंकि हमने कल ही सेवन आइलैंड टूर किया था लॉन्ग टेल बोट में, तो हमारा थोड़ा सा मतलब एक्सपीरियंस हो गया था वैसा। जो फ्लो रहता है पानी का सी में, तो उससे थोड़ा सा हम लोग फैमिलियर हो गए थे। बट अगर आप का फर्स्ट टाइम है इन स्पीड बोट, तो थोड़ा सा आपको फील हो सकता है कि वॉमिटिंग काइंड ऑफ, और उसके लिए आप पहले डॉक्टर से कंसल्ट करके इसी सिकनेस के मेडिसिन ले सकते हैं, और जाने से पहले ऑन द वे आप जर्नी में आप उसी सिकनेस का मेडिसिन ले सकते हैं। तो हम भी ब्रेकफास्ट करने के बाद हमने वो मेडिसिन ले लिया था, हम दोनों ने 2 टेबलेट्स दिया था हमें, तो उसके बाद हमें कोई भी दिक्कत नहीं था। ऑन द वे भी हमने दोबारा वो ले लिया था, तो ऑलरेडी हमने नेट में भी सर्च कर लिया था कि वो दिन में ले सकते हो, कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं होती, 2-3 बार ले सकते हो। फिर आगे हमारा कैसा एक्सपीरियंस रहा पूरे टूर में, बहुत बढ़िया था। टोटल मतलब टाइम था हमारा फ्रॉम 9 to 5 PM में हमें ड्रॉप किया था होटल में, वही टुक टुक से सबको अपने अपने होटल में ड्रॉप कर दिया था। बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस था, सारे पॉइंट बहुत अच्छे से जो टूर पैकेज में था सारे पॉइंट अच्छे से कवर किया, सफिशेंट टाइम दिया था हमें हर पॉइंट में। कुछ आइलैंड्स में जस्ट आप वहाँ से साइट सीइंग कर सकते, फ़ोटोज़ ले सकते, उसके अंदर नहीं जा सकते ड्यू टू सम नेचुरल कुछ। ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा आज का। हमने बुक किया था क्राबी ओके ट्रिप टूर एजेंसी से, तो हमें पड़ा था पर हेड 1200 baht फॉर दिस फिफी आइलैंड टूर। अगर आप लोगों को डिटेल में जानना है इस टूर के बारे में, तो प्लीज़ चेक माय प्रीवियस ब्लॉग, वहाँ पे मैंने बता दिया था कौन से एजेंसी से हमने बुक किया था, उसका लोकेशन कहाँ पे है। काफ़ी अच्छे प्राइस में वो लोग दे रहे थे, तो आप लोग वहाँ से बुक कर सकते हैं। बट दिस इज़ नॉट अ स्पॉन्सर्ड वीडियो, तो मैंने अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। मैं अभी हूँ क्राबी ओके ट्रिप टूर एजेंसी के सामने, तो अभी मैंने यहाँ पे बुक कर लिया है कल के लिए फीफी आइलैंड 1 डे टूर पैकेज। 2 पर्सन के लिए मैंने बुक किया है, तो पर पर्सन मुझे पड़ा है 1200 baht इंक्लूडिंग नेशनल पार्क बफे होटल पिकअप ड्रॉप एवरीथिंग इज इंक्लूडेड। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पे करना है। ये 1 डे टूर है और इसका लोकेशन है ऑपोजिट टू क्राबी रिजॉर्ट नियर आउनंग बीच। तो इसके नीचे का कहीं प्राइस मुझे नहीं मिला, तो इसका काफ़ी मुझे रिजनेबल प्राइस लगा, तो मतलब बेस्ट प्राइस है। तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगी आप अगर क्राबी आ रहे हैं तो फीफी आइलैंड के लिए आप यहाँ से बुक कर सकते हैं। तो ये है ओके ट्रिप, तो मैं थोड़ा सा दिखा दूँगी उनका टूर एजेंसी कैसा है। तो ये बिल्कुल क्राबी रिजॉर्ट के ऑपोजिट में है, नियर आउनंग बीच। दिस इज माई शॉप ना क्राबी ओके ट्रिप, दिस वन ऑपोजिट विद क्राबी रिजॉर्ट राइट देयर। Yeah. If you wanna buy some activity, do some activity like I rented, you can come here to my shop. I give you the best price to you. Thank you, that's what it is. Thank you. Stay in this shop or maybe take it there. Different time. तो यही सब था, बहुत अच्छा गया हमारा फीफी आइलैंड टूर आज का। तो अभी हम लोग जा रहे हैं आउनंग लैंडमार्क नाइट मार्केट, तो चलिए हम लोग के साथ। आज हम लोग एक्सपीरियंस करेंगे, टेस्ट करके देखते हैं थाई पैनकेक क्या होगा, बहुत फेमस है थाईलैंड का।
बर्गर सैंडविच, आप मैंगो स्टिकी राइस भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी थाईलैंड का बहुत फेमस है। और यहाँ पे ये डिफरेंट फ्लेवर्स का पैनकेक मिलता है। सो ऑन द वे टू लैंडमार्क नाइट मार्केट आपको कई सारे शॉप्स मिलेंगे जहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डेकोरेटिव आइटम्स और यहाँ पे थाईलैंड सोविनियर्स और बहुत सारी चीज़ें मिलेगा डेकोरेटिव आइटम्स। तो मैंने भी एक दो चीज़ यहाँ पे बाय किया है। ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें मुझे पसंद आ रहा था बट इनका प्राइस थोड़ा सा हायर रेट में था। बस यही से स्टार्ट हो जाता है आउनांग लैंडमार्क नाइट मार्केट। यहाँ पे फायर शोज़ और कुछ लाइव शोज़ वगैरह चलता रहता है और साथ में यहाँ पे फूड कोर्ट है और भी कई शॉप्स वगैरह है, टैटू पार्लर है, रेस्टोरेंट्स है, क्लब्स है, बार्स है और टूर एजेंसीज भी है। तो यहाँ पे आप कई सारे थाई फूड भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, सी फूड है और कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे सोविनियर वगैरह आप परचेज कर सकते हैं। स्विमवेयर का भी यहाँ पे शॉप्स है। आउनांग लैंडमार्क नाइट मार्केट के लिए एक सेपरेट वीडियो भी अपलोड किया है जहाँ पे मैंने दिखाया कि यहाँ पे क्या क्या थाई फूड मिलता है, कौन से सी फूड आप लोग यहाँ से ट्राई कर सकते हैं और क्या क्या दूसरे शॉप्स है। लाइव शो का भी मैंने दिखाया है, फायर शो भी यहाँ पे होता है, बहुत ज़बरदस्त फायर शो होता है, तो वो भी दिखाया है। तो प्लीज़ चेक दैट वीडियो। ये है आपका ऑयस्टर, ये स्कल, ये सब ऑयस्टर्स है। ये है स्कलॉप्स,
बाय।